हे फीवर में आमतौर पर पोलन से इसका ताल्लुक होता है अब बाहर का मौसम आ रहा है अब इसमें हे फीवर खूब आम होगा इसकी छींकों में आमतौर पर जो पहले मैं इलाज किया करता था नेट्रम में टू हंड्रेड देता था और अगर उसका फ़ायदा हो जाए तो ठीक वरना सैबाडिला सिक्स में या थर्टी में सैबाडिला तो जब आप पढ़ेंगे किताब में तो वहाँ लिखा होगा कि यह छींकों की सरदार दवा है और अक्सर होम्योपैथ जब छींक का नाम सुनते हैं तो सहबाडिल्ला पहले जवाब में आती है लेकिन हे फीवर में मैंने इसको इस्तेमाल करके देखा है बार ऊपर फायदा देती है नहीं नहीं भी देती बल्कि अक्सर नहीं देती इसकी अपनी ख़ास किस्म की अलामतें हैं सहबा की उन इलामतों के साथ अगर वो इलामतें मरीज में होंगी तो है बड़ी फायदा देगी वरना नहीं देगी इसलिए हे फीवर के नाम पर इसको इस्तेमाल करेंगे तो अक्सर अपना काम होंगे बाज दफ़ा नेट्रम्योर जैसा कि मैंने बताया है सोडियम क्लोराइड जो टेबल सॉल्ट है वो चीकों पे बहुत अच्छा असर दिखाता है और नेट्रम इसका एंटीडोट भी है लेकेसिस का लेके म्योपैथिक में दी जाए तो इसका एंटीडोट बन जाता है नेट्रोम्योर इसलिए दोनों को इकट्ठा इस्तेमाल नहीं करते बाहर एलर्जी में आपको बहुत सी दवाएं मिलेंगी मैं मिसाल या चंद दवाएं आपको लिखाता हूं एलियम सिपा एक दवा है जिसे हम प्यास कहते हैं एलियम सीपा में भी बहुत सीखें आती हैं और तो जो प्यास काटती हैं उनको पता है कितनी सीखें आती हैं और लंगर खानों में हमने देखा है पानी के अंदर डबो कर प्याज काटते हैं मजदूर उससे फिर उनको छींकी नहीं आती वो हवा में उसकी गैस नहीं उठती सब वाकिफ हैं छींकें आती हैं मगर इसकी छींकें आंखों में सुर्खी नहीं पैदा करती जब होम्योपैथिक में हमने ट्राई करके देखा है इसको तो पता चला कि एलो ये अंदर खराश करती है ये बीमारी जो प्याज के जहर से मिलती है अब मैं उसकी बात कर रहा हूँ छींके आएंगी लेकिन खराश पैदा होगी गले के अंदर और लंग्स में बाहर वो उससे टॉन्स भी पैदा हो जाते हैं मगर आंखें साफ रहती हैं पानी निकलता है आंखें फिर भी साफ रहती हैं ज्यादा से ज्यादा प्याजी रंग हो जाएगा लेकिन एक और दवा है यूफ्रीजिया वो भी चीखों की चोटी की दवाओं में दाखिल है और नज़ले के इलाज में अमूमन होम्योपैथी उसको कसरत से इस्तेमाल करते हैं लेकिन उसकी आरामद यह है कि आंखों में वो सुरखी पैदा करेगी और गले में खराश नहीं करती इतना आंखों पर के लिए जालिम और गले के लिए नस्बता मेहरबान एलियम सिपा इसके बरक्स चीज़ है इन दोनों को भी पेश नज़र रख लें आजकल जो बीमारी फैली हुई है उसमें अगर ऐसी सीखें हैं जिनमें आंखों में सुर्खी और जोश और तकलीफ है तो उसमें तो फिर आपको यूफ्रेजिया जहन में आनी चाहिए आमतौर पर बिलमूम मैं जिक्र किया है एक हज़ार में अगर आप दे दें तो मेरा ख्याल है कि बहुत से केसेज में नुमाया फायदा होगा दूसरी खुराक फौरन नहीं देनी चाहिए मैं तो उमन एक हफ्ता इंतजार के बाद देता हूँ लेकिन अगर शुरू यानी बीमारी ठीक होकर दोबारा फिर सर उठाने लगे फिर उस वक्त एक खुराक दे दी जा सकती है